अस्सलाम वालेकुम एवरीवन फ्रेंड्स, सब कैसे होंगे? सब ठीक ठाक होंगे। तो आज नए वीलॉग के साथ तो हमने सोचा बारिश तो कराची में होती रहती है, तो इससे अच्छा है हमने सोचा अपनी बाइक को सर्विस भी करवा लें। ख़राब हो गई थी, बहुत सारी गाड़ी में मट्टी हो गई थी, तो सर्विस करवा लेते हैं। बाद में जो बारिश होगी तो इंशाल्लाह फिर दोबारा करवा लेंगे। तो फिर हमारे साथ हैं शाह साहब अस्सलाम वालेकुम। बकर भाई कैसे हैं सर आप? अल्हम्दुलिल्लाह, तबीयत से आप ठीक है? अल्लाह और अल्लाह का करम है सर, दुआ है आपकी। आप सुनाएं, तबीयत से ठीक है? अल्हम्दुलिल्लाह। तो भाई हमारा ये नया वीलॉग है। नए वीलॉग के साथ हम बाइक की सर्विस करवाने आए हैं। ये बाइक की सर्विस हो रही है, आप देख सकते हैं। जो गल तो दुआए ये इश्क में हेरा लटा फाटी वेंदई ओ चरिया इश्क लगो दी गाटे हाणे कोई थी फाटे। हाँ आशिकी एक कम थी न मकसद। इश्क भी कोती छे आ कानो वठिया वा हेडे गाडिन दे हालत अबे डारे एड़ो कम न जो असाड़ा क्यों बा अब तव्हां भी कयो न, पर अच्छा रोजिया कयो रोज़ी। रोजिया में को में होना है पांजी सिंध में हो जाने कंपनियों मेरे मुले दे दूं। अरे यार मुला सुधर देना 6 साल थी वही 500 दिहाड़ी दिहाड़ी 500 ॾे।